चैंपियन किट जो कि 99 रुपीज की है। तो इसकी पैकिंग जो है बहुत अच्छी की हुई है। तो इसमें हम देखेंगे इसमें आपको क्या क्या मिलेगा। तो इसमें आपको मिलता है नॉन रबर टिप पेंसिल पैक, वाटर कलर पेन 12 शेड पैक, वैक्स क्रेयॉन 12 शेड, स्केल 15 सेंटीमीटर, एम्प्टी इरेजर, डस्ट कलेक्टर, शार्पनर। तो ये हम अनबॉक्स करेंगे। तो अभी हम इसे खोलते हैं। चलो देखते हैं इस पैक में कितने चीजें हैं। तो फर्स्ट हम निकालेंगे ये डॉम्स की पेंसिल, फिर ये 15 सेंटीमीटर की स्केल, स्केच पेन्स, वैक्स क्रेयॉन, इरेजर एंड शार्पनर। चलो हम देखते हैं इसमें चीजें कितने हैं। तो इसमें 6 चीजें हैं। तो ये इरेजर, तो हम इसकी क्वालिटी देखते हैं। तो इसका इरेजर इसलिए नाम रखा है क्योंकि इस पे इरेजर भी है और शार्पनर भी है, तो दोनों मिलाकर इरेजर होता है। तो आप देख सकते हैं इधर से इरेजर, और अगर आपने नीचे से शॉप किया तो आप ऐसे कचरा निकालने के लिए ओपन कर सकते हैं। इसे हम अभी बंद करते हैं। तो नेक्स्ट है ये वैक्स क्रेयॉन, इसे भी हम ओपन कर लेते हैं। तो ये बहुत अच्छा है और इसमें 12 शेड्स आते हैं। तो इसकी जो अच्छी बात है कि जो हम बाजार से लेते हैं तो उसमें पेपर के आते हैं, पर इसमें इस डॉम्स में प्लास्टिक का है। अगर गलती से भी हमारे से पानी कुछ भी गिर जाता है तो हमारे जो बॉक्सेस होते हैं पेपर के वो गीले हो जाते हैं, पर ये नहीं होता क्योंकि प्लास्टिक का है। तो हम नेक्स्ट देखते हैं स्केच पेन्स। तो अभी हम ये स्केच पेन देखते हैं। तो ये ऐसे मिलते हैं आपको। तो इसमें आपको मिलेंगे 12 वाटर कलर पेन्स। तो चलो हम इसे यूज करके देखते हैं। तो ये बहुत अच्छे से चल रहा है, आप देख सकते हैं। तो ये लाइट कलर है ग्रीन में। तो अभी ये इरेजर, तो आप देख सकते हैं ये इरेजर बहुत अच्छा है। तो इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। तो इसे भी प्लास्टिक का बॉक्स दिया है। तो जो भी हम बाजार से खरीदते हैं किसी भी दुकान से, तो हमें वो प्लास्टिक के रैप से मिलते हैं, पर इसमें हमें एक ऐसा डब्बा मिलेगा। तो चलो हम नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास ये स्केल है 15 सेंटीमीटर की। इससे हम एक लाइन खींचेंगे तो देखेंगे कि इसकी क्वालिटी अच्छी है या नहीं। तो इसकी क्वालिटी
क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, तो इससे बहुत स्ट्रेट लाइन आई है, तो ये टूटेगी नहीं क्योंकि ये बहुत अच्छी है। तो इसे अभी हम इधर रख देते हैं। तो हमारा जो लास्ट है चीज, तो ये पेंसिल है। तो हम इधर से खोल देते हैं। तो चलो, इसमें बहुत सारे कलरफुल पेंसिल्स होती है, तो चलो हम इसे बाहर निकालते हैं। तो देख सकते हैं आपको 4 कलर्स मिल जाएंगे, नहीं 5 कलर्स है इसमें। तो आप इसे बहुत कोई भी मार्केट से खरीद सकते हैं। तो इसका अगर पैकिंग जो है पेपर के बॉक्स में है, अगर इसमें भी प्लास्टिक जैसे इसमें है तो बहुत अच्छा होता है। अगर कोई नहीं तो चलो हम इसे शॉर्प करते हैं पेंसिल को इस इरेजर से। अभी तक नहीं हुआ। तो आप देख सकते हैं। तो चलो हम इसे यूज करके देखते हैं। तो आप देख सकते हैं इधर बहुत डार्क आया है, तो आप इसे अपने कोई भी स्टोर है उधर से खरीदें। और आपको जो है ये पूरा सेट वो आपके नजदीक के ही दुकान से मिल जाएगा या फिर ऑनलाइन से मिल जाएगा। तो आप अगर आपको ये ऑनलाइन खरीदना है तो मैं आपको ये डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी इसकी लिंक, तो आप वहां से खरीद सकते हैं। तो अगर आपको ये सारे सामान सेम चाहिए तो आपको ऐसा एक रैपर में ये सारे सामान मिलेगा, तो आप अपने कोई भी नजदीक के स्टोर से खरीद सकते हो, ऑनलाइन बाय कर सकते हो। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, अगर नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक करना, और अगर आपको कोई भी और नई वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट में जरूर बताना। तो इन सब की जो क्वालिटी है वो बहुत अच्छी थी। तो बाय।